الله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وظللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون صدق الله العلي العظيم. سورہ یاسین کی یہ آخری آیتیں ہیں, اور اس سے پہلے جہاں پر بات تمام ہوئی تھی وہیں سے ہم اپنی بات آج شروع کر رہے ہیں. اس سے پہلے جو آیتیں تھیں ان آیتوں میں پروردگار عالم نے مختلف تذکرے, مختلف بیانات, اور اس کے بعد ومن نعمر ہو ننکس فی الخلق, اور ہم جسے طویل عمر دیتے ہیں تو اسے خلقت میں بچپنے کی طرف واپس کر دیتے ہیں, کیا یہ لوگ سمجھتے نہیں ہیں؟ اور ہم نے اپنے پیغمبر کو شعر کی تعلیم نہیں دی, اور نہ شاعری ان کے شایان شان ہے. یہ تو ایک نصیحت اور کھلا ہوا روشن قرآن ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جناب عبد المطلب شاعر, جناب ابو طالب شاعر, امیر المومنین شاعر, یہاں تک کہ جناب فاطمہ بنت اسد اور خاندان کے جتنے بھی افراد ہیں سب شاعر. عرب میں شاعری اس وقت اپنے عروج کو تھی, تو جب سب شاعر تھے تو رسول اللہ شعر کیوں نہیں کہتے تھے؟ رسول اللہ کو تو ہر قسم کا علم تھا نا, تو جب ہر علم تھا تو رسول اللہ شعر کیوں نہیں کہتے تھے؟ جی, رسول اللہ کہہ رہا ہے کہ ہم نے ان کو شعر کی تعلیم نہیں دی ہم نے, تو کیا رسول شعر کہنا جانتے نہیں تھے؟ اگر آپ کہتے کہ نہیں جانتے تو یہ تو نقص ہوگی, عیب ہو جائے گا, اور رسول اللہ کیا عیب ہوتا نہیں ہے, نقص ہوتا نہیں ہے, پھر شعر کیوں نہیں کہا؟ اس زمانے میں جو شاعری تھی وہ زیادہ تر افسانہ کہلاتی تھی, اور لوگ مبالغہ بہت کرتے تھے, یعنی حقیقت کم ہوتی تھی اور اس میں بڑھاوا زیادہ ہوتا تھا. مثلا اپنے محبوب کی تعریف کی, اب محبوب کی تعریف میں مار پل باندھ دی ہے انہوں نے کہ ہمارا محبوب تو ایسا, ہمارا محبوب ایسا, ہمارا محبوب ایسا. یا اگر گھوڑے کی تعریف کی تو گھوڑے کے پل باندھ دیے تعریفوں کے. اونٹ کی تعریف کرنے لگے تو اونٹ, ریگستانوں کی تعریف کرتے تھے تو ریگستانوں کی تعریف کرتے کرتے اس کے پل باندھ دیے. تو اس میں حقیقت کم ہوتی تھی اور مبالغہ اس کو بولتے ہیں وہ زیادہ ہوتا تھا, بڑھاوا زیادہ ہوتا تھا. کوئی اللہ کے رسول پر اللہ کے کلام کے سلسلے میں شک نہ کرے کہ اس میں بھی مبالغہ ہے, اس وجہ سے اللہ نے منع کیا کہ تم شعر نہ کہنا, تاکہ قرآن کو کوئی شاعری نہ کہہ سکے. جیسا کہ خود عرب میں رسول اللہ کے اوپر ایک الزام لگا تھا کہ تو شاعری ہے, تو جب کہا ان لوگوں نے کہا شاعری ہے, تو کہا اگر شاعری ہے تو ایسے ہی کلام کہہ کے تو لاؤ.
अगर शायरी है तो ऐसे ही कलाम कह के लाओ, लेकिन वो सब के सब आजीज रह गए और खाली तीन आयतों का जवाब नहीं दे सके। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इन्ना आतैनकल कौसर फसल्ल लिरब्बिका वन्हर इन्ना शानिअका हुवल अबतर। जिस वक्त ये सूरह नाजिल हुआ, अल्लाह की तरफ से हुक्म हुआ कि इसे काबे की दीवार पे लगा दो, और जिस वक्त काबे की दीवार पे लगाया तो अरब के बड़े बड़े शायरों ने अपने अपने कसीदे उतार लिए थे और सबकी जबान के ऊपर ये जुमला था कि मा हाजा कलामुल बशर, ये तो बशर का इंसान का कलाम ही नहीं है। तो इस वजह से अल्लाह ने शायरी से मना किया था ताकि कुरान और शायरी में कोई वो ना कर सके शक कि नहीं साहब ये तो शायरी है, ये तो कुरान है और ये तो शायरी किया करते थे, लिहाजा उन्होंने इस तरीके से शायरी कर दी है। नहीं, अल्लाह कह रहा है कि हमने अपने पैगंबर को शेर की तालीम नहीं दी और न शायरी उनके शायाने शान थी, क्योंकि उस जमाने में जो शायरों का मिजाज था, शायरों का अंदाज था, शायरों की पहचान थी, वो अलग तरीके की थी। ये तो एक नसीहत, और आखिर में जवाब भी दे दिया अल्लाह ने कि ये तो एक नसीहत और खुला हुआ रोशन कुरान है, इसको तुम शायरी ना कहना, ये शायरी नहीं है, ये एक नसीहत है और एक रोशन कुरान है, ताकि इसके जरिए, इसको शायरी में क्यों नहीं किया बयान किया, ताकि इसके जरिए जिंदा अफराद को अजाब इलाही से डराएं और कुफार पर हुज्जत तमाम हो जाए। वरना लोग शायरी कह के रहे, अरे अभी तो शेर है, क्या इसमें करना, क्या वो शेर कह के उसको रद्द कर देते, और वो इबरत और वो नसीहत जो अल्लाह उनको देना चाहता है, वो इबरत और नसीहत इस कुरान से न लेते। इस वजह से कुरान को शायरी से अलग रखा और अपने रसूल को भी मना किया कि तुम भले शेर कह लेते हो लेकिन शेर कहना नहीं। जिस तरीके से रसूल लिख लेते थे लेकिन कहा लिखना नहीं, और इसकी वजह से एक तबके ने कहना शुरू कर दिया कि वो तो जानते ही नहीं थे पढ़ना लिखना, पढ़ना भी जानते थे लिखना भी जानते थे, लेकिन रसूलुल्लाह ने ना तो कभी देख के पढ़ा और ना कभी कलम से लिखा, जिसकी वजह से रसूल के ऊपर ये इल्जाम लगाया। खुद मुसलमानों ने कहा उम्मी का मतलब है कि वो तो पढ़ना लिखना जानते ही नहीं थे, जबकि रसूल जाहिर सी बात एक नक्स है, ना पढ़ना ना लिखना एक नक्स है, ऐब है, और रसूलुल्लाह के यहां कोई नक्स और कोई ऐब नहीं होता है, वो हर किस्म के ऐब और नक्स से पाक होता है, और वो इल्म लदुन्नी का मालिक होता है। इल्म लदुन्नी का मतलब होता है कि जिसे अल्लाह अपनी तरफ से इल्म दे के जमीन के ऊपर भेजे। क्या इन लोगों ने नहीं देखा कि हमने इनके फायदे के लिए अपने दस्त कुदरत से चौपाए पैदा कर दिए हैं, तो अब ये उनके मालिक कहे जाते हैं। चौपाए ये जानवर, घोड़े हैं, गाय हैं, भैंस हैं, बकरियां हैं, ये सब चौपाए हैं। पैदा किसने किए हैं? अल्लाह ने। हम खरीदते हैं, कहा क्या जाता है? मालिक महबूब भाई हैं, मालिक फला भाई हैं, मालिक फला भाई हैं। पैदा उसने किया है, मालिक किसको कहा जाता है? जिसका वो होता है उसको कहा जाता है। अल्लाह कह रहा है कि पैदा हमने किया, और जबकि तुम्हारे पास रहता है तुम उसके मालिक बन जाते हो, ये उनके मालिक कहे जाते हैं। और फिर हमने इन जानवरों को राम कर दिया। घोड़े से ज्यादा कुव्वत आपके अंदर है? घोड़े से ज्यादा ताकत है आपके अंदर? हाथी से ज्यादा आपके अंदर ताकत है? शेर से ज्यादा आपके अंदर ताकत है? अल्लाह कह रहा है कि हमने तुम्हारे लिए राम कर दिया, उनको आराम को तुम अपने कब्जे में ले सको। घोड़े को तुम अपने कब्जे में ले लो, हाथी को अपने कब्जे में ले लो, शेर को अपने कब्जे में ले लो, इन तमाम जानवरों को अपने कब्जे में ले लो। हमने तुम उससे काम ले सको, तुम उसकी सवारी कर सको, तुम उस पर बोझ ढो सको, तुम इधर से उधर जा सको, इसके लिए इससे तुम दूध ले सको, उससे गिजा हासिल कर सको, उससे खेती कर सको, इसकी वजह से हमने तुम्हारे लिए उसको क्या किया? राम कर दिया। तुमने उसके अंदर नकेल लगाई, लगाम लगाई, रस्सी डाली, अब आराम से तुम्हारे साथ चला जा रहा है। कहां तुम और कहां घोड़ा? कोई मोटर होता है उसको वो इंसानों का नाम नहीं दिया गया कि इतने मर्दों वाला पावर इसके अंदर, कहते हॉर्स पावर है। ये मोटर इतने हॉर्स पावर का है। ये हॉर्स पावर क्या है? हॉर्स कहते हैं घोड़े को, हॉर्स कहते हैं घोड़े को, ये बिजली वाले से मोटर होते हैं ना, कहते हैं इतने हॉर्स पावर का है। हॉर्स पावर का मतलब ही ये होता है, यानी इतने घोड़ों वाली ताकत इस मोटर के अंदर है कि ये दो घोड़ों वाली
मसलन 2 हॉर्स पावर का है, 8 हॉर्स पावर का, 8 घोड़े अगर साथ में दौड़े तो इतना पावर इसके अंदर है। तो इंसानों वाला तो नहीं कहा गया कि नहीं साहब मर्दों वाली कुव्वत ताकत इसके अंदर है, तो इसका मतलब यह कि उसकी ताकत ज्यादा है, इसके बावजूद कि हमारी ताकत कम उसकी ताकत ज्यादा, लेकिन उसे अल्लाह ने हमारे कब्जे में दिया। हाथी का और हमारा कोई मुकाबला है? एक खाली पैर रख दे तो काम तमाम हो जाएगा, लेकिन हाथी को एक खाली बल्लम हाथ में लेता उसको अपने कब्जे में ले लेता है। ना कोई नकेल है, ना कोई लगाम है, ना कोई उसके ऊपर कोई रस्सी है, ना कोई जंजीर, कुछ नहीं, खाली एक हाथ में बल्लम लिए हुए और उस बल्लम से पूरे हाथी को अपने कंट्रोल में अपने कब्जे में ले लेता है। और फिर हमने इन जानवरों को राम कर दिया, तो बाज से सवारी का काम लेते हो और बाज को खाते हो। बाज को खाते हैं, बकरी है, भैंस है, बाकी और जो हमारे मुल्क में जो बैंड है वो भी सब तो इस किस्म के जानवर हैं कि जो वाकई इंसान खाए जाते हैं, दुनिया भर में इंसान उनका इस्तेमाल करता है। और उनके लिए इन जानवरों में बहुत से फवायद हैं, ये जितने जानवर हैं इनमें बहुत से फवायद हैं। और पीने की चीजें भी हैं, खाने की चीजें भी हैं उनके अंदर, पीने की चीजें भी हैं, फिर अल्लाह का शुक्र क्यों नहीं अदा करते हो? इसके बाद आखिर में एक हर आयत के बाद अल्लाह इतना तो कह ही देता है कि हमने तुमको ये सब दिया, इतना ये सब तुम्हारे बस की बात नहीं है, तुम सोच नहीं सकते हो, लेकिन जब इतना सब कुछ किया तो ये शुक्र खुदा क्यों नहीं करते कि हाँ वो हमको खाने के लिए भी दे रहा है, पीने के लिए भी दे रहा है, अनगिनत नेमतें कि जिनको हम शुमार नहीं कर सकते हैं, गिन नहीं सकते हैं, फिर भी शुक्र खुदा क्यों नहीं करते हो? और इन लोगों ने खुदा को छोड़कर दूसरे खुदा बना लिए कि शायद उनकी मदद, शायद उनकी मदद की जाएगी। और इन लोगों ने खुदा को छोड़कर दूसरे खुदा बना लिए हैं कि शायद इनकी मदद की जाएगी, हालांकि ये उनकी मदद की ताकत नहीं रखते और ये उनके ऐसे लश्कर हैं जिन्हें खुद भी खुदा की बारगाह में हाजिर किया जाएगा। ये मतलब समझे आप? नहीं समझे? हाँ, जिस भगवान की ये पूजा कर रहे हैं ये भी नहीं समझते हैं कि जिसको पूजा कर ये भी बुलाया जाएगा कि तुम बने, अल्लाह बने कैसे तुम? तुम कैसे, अगर तुमको किसी ने भगवान माना था तुम माने क्यों कि तुम हम भगवान हो? कहते कि नहीं, हम भगवान नहीं, बंदे हैं। मौला अली ने हमेशा कहा कि हमारी शान यह है कि वो हमारा खालिक है, वो और हम उसके अब्द हैं, ये हमारे फख्र के लिए काफी है। मौला अली मकामे दुआ में फरमाते हैं, ये हमारे फख्र के लिए काफी है कि मैं उसका बंदा हूं, जबकि सामने से कहने वाले मौजूद थे, लेकिन मौला अली ने कहा कि हमारे लिए फख्र के लिए बात यह है कि मैं उसका बंदा हूं। तो इन्होंने अगर इनको खुदा कहा गया, रब कह के पुकारा गया, इनको भगवान कहा गया, तो इन्होंने क्यों नहीं कहा कि नहीं भैया हम भगवान नहीं है, हम भी तुम्हारी ही तरीके से एक मखलूक है, खालिक वो है, ईश्वर वो है, कुदरत उसके पास है, ताकत उसके पास है, हमारे पास तो जो कुछ उसका दिया हुआ है। और इन लोगों ने, हालांकि ये उनकी मदद की ताकत नहीं रखते और ये उनके ऐसे लश्कर हैं जिन्हें खुद भी खुदा की बारगाह में हाजिर किया जाएगा। लिहाजा पैगंबर आप इनकी बातों से रंजीदा ना हो। वही शायरी वाला जवाब, जब पैगंबर निकलते थे तो रसूलुल्लाह पर जो इल्जाम लगाते थे वो कहते थे शायर हैं, मजनून हैं और साहिर हैं, जादूगर हैं, वगैरह वगैरह। तो पैगंबर आप इनकी बातों से बिल्कुल रंजीदा ना हो, हम वो भी जानते हैं जो ये छुपा रहे हैं और ये भी जानते हैं जिसका ये इजहार कर रहे हैं। हक हमेशा हक होता है, सच हमेशा सच होता है। पीछे जाके रसूलुल्लाह की जब आपस में बैठते थे कहते कि यार बात तो सही कह रहा है वो आदमी, लेकिन यार अगर उसको मान लेंगे तो फिर ये हमारा बाबा दादा वाला क्या होगा? तो अल्लाह कह रहा है कि ये जो पीछे कहते हैं उसको भी मैं जानता हूं और ये जो सामने कहते हैं उसको भी मैं जानता हूं, ये जो छुपा रहे हैं। तो क्या इंसान ने यह नहीं देखा कि हमने उसे नुतफे से पैदा किया,
और वो यकबारगी हमारा खुला हुआ दुश्मन हो गया। यानी वाकई जाए अफसोस जाए तासुफ है कि जिस इंसान को परवरदिगार आलम ने कितने मरहलों में एक कतरे से पैदा करके इतना बड़ा वजूद दिया, तो ये तो इंसान मुस्तकिल सजदे में पड़ा रहता, उसका शुक्र अदा करता पूरी जिंदगी कि महबूद में कुछ नहीं था, तूने इतना बड़ा हमें जिस्म दे दिया, इसके बदले में क्या करता है, अल्लाह के मुकाबले में आ जाता है, खुद अल्लाह बन जाता है। ये हमारा खुला हुआ दुश्मन हो गया और हमारे लिए मिसाल बयान करता है और अपनी खिलकत को भूल गया, कहता है इन बोसीदा हड्डियों को कौन जिंदा करेगा। रसूलुल्लाह तशरीफ फरमा होते थे, बैठे होते थे, और ये कमबख्त यही कुफार और मुशरकीन जो रसूलुल्लाह को शायर कह रहे थे और दीवाना कह रहे थे तो आके मजाक उड़ाते थे, क्योंकि रसूलुल्लाह ने तीन अकीदों की तबलीग की थी। वो तीन अकीदे कौन से थे? एक तौहीद, दूसरे नबूवत और तीसरे कयामत। ये तीन अकीदे शुरू में अल्लाह ने पैगंबर ने बयान किए थे और यही तीन बुनियादी अकीदे हैं। इन तीन अकीदों के बगैर कोई इंसान मुसलमान नहीं हो सकता है। अगर किसी इंसान को दायरे इस्लाम में आना है तो वो तीन अकीदों को कबूल करना, एक अल्लाह की वहदानियत, दूसरे रसूलुल्लाह की रिसालत और तीसरे कयामत। अब उसके बाद अगर वाकन इस्लाम के बाद उसको ईमान में आना है तो फिर इसी के साथ साथ अदालत और इमामत कबूल करना पड़ेगी। लेकिन इन तीन अकीदों में से कोई अकीदा अगर उसने छोड़ा तो वो दायरे इस्लाम से खारिज। अब जब रसूलुल्लाह तबलीग करते थे कहते कयामत आएगी, तो ये लोग कहते थे कयामत, मजाक उड़ाते थे, कहा कयामत में क्या होगा, तो कयामत में हुजूर फरमाते थे कयामत होगा क्या, तुम सब दोबारा उठाएगा, तो हंसते थे वो, हाँ ये देख के कह रहे हैं, जैसे देख के आए हैं, जैसे बाज़ लोग कभी कभी बेचारे मौलवियों का मजाक नहीं उड़ाते हैं, अरे देखो जैसे ऐसा बातें कर रहे जैसे देख के आए हो, या किसी कोई बेचारा किसी मोमिन को या किसी इंसान को अगर रोकता टोकता है, अमर तुम हमारी कबर बिने को हमें देख के थोड़े आए हो, अमर जब होगा देखा जाएगा, वो देखा क्या जाएगा, हकीकत है, जो चीज है वो है, ये होने वाला है, इसका मतलब कि तुम्हारा क्या कब्र के सवाल जवाब पे एतकाद नहीं है क्या, कि बरजख के ऊपर क्या यकीन नहीं है, कयामत के ऊपर तुम्हारा एतबार नहीं है। अगर एतबार है, सामने वाला कोई बात कह रहा तो मजाक क्यों उड़ा रहे हो उसका, कि क्या देख के आए, अरे देख के क्या है, होगा ऐसा, कुरान कह रहा है, हदीस कह रही, मासूमीन कह रहे हैं होगा ऐसा, रसूलुल्लाह भी जब बयान करते थे ये मजाक उड़ाते थे कि लगता है जैसे देख के आए हैं। रसूलुल्लाह उस मौके के ऊपर एक शख्स की जुरत इतनी बढ़ गई कि वो कब्रिस्तान से कुछ हड्डियां ले आया टूटी फूटी, और रसूलुल्लाह बैठे हुए थे और रसूलुल्लाह की तौहीन करने लगा, उल्टा सीधा बकने लगा, और बाद में इन्हीं हड्डियों को चूरा चूरा करके रसूलुल्लाह के ऊपर ऐसे फेंक दिया उसने, का क्या कहते हो कि तुम कयामत आएगी, कयामत आएगी, मैं यही अलिजाम वही रमीम, इन बोसीदा हड्डियों को कौन जिंदा करेगा। इसके बाद वाली आयत में इतना अच्छा जवाब दिया है अल्लाह ने, और बिल्कुल छोटा सा जवाब, बिल्कुल छोटा सा जवाब, भूल गया हमारे लिए मिसालें बयान करता और अपनी खिलकत को भूल गया, कहता है कि इन बोसीदा हड्डियों को कौन जिंदा करेगा, आप कह दीजिए। जवाब इतना प्यारा दिया है अल्लाह ने कि वाकई जवाब नहीं है। आप कह दीजिए कि जिसने पहली मर्तबा पैदा किया था वही तुमको जिंदा करेगा, वही तुमको उठाएगा। अब यहां के ऊपर बस थोड़ा सा, यहां के ऊपर एक दो मिनट में इसकी तशरीह और थोड़ा सा यहां के ऊपर फुटनोट है, और जो आज के बहरहाल इसके लिहाज से मैं बयान कर दूं, कयामत के मुनकरीन की निगाह में हमेशा चंद अहम तरीन शुभहात, शुभे शक रहे हैं। वो कौन कौन से, ये जो कयामत का इनकार करने वाले लोग हैं इनके जहनों में कौन कौन से शुभे आते हैं कि कयामत आएगी कि नहीं आएगी। नंबर एक, हड्डियां रेजा रेजा हो जाएंगी तो दोबारा कौन उनको जोड़ेगा, ये एक शुभा। इसका जवाब ये दिया गया कि पहले भी तो इंसान मिट्टी ही से बनाया गया था, जो पहली मिट्टी में हयात पैदा कर सकता है वही उसी खाक में भी, खाक से भी जिंदगी दौड़ा सकता है। नंबर दो, दोबारा करने पैदा करने के बाद मुंतशिर अज्जा को अलग किए जाने के बाद मिट्टी को दूसरी मिट्टी से किस तरह जुदा किया जाएगा। एक इंसान को अब उसके हजारों साल पहले मर गया, अब वहां जगह खोद दिया गया, कुछ मिट्टी इधर गई, कुछ मिट्टी उधर गई, कुछ खाक यहां कुछ खाक वहां, अब इसको इधर उधर से कैसे जमा किया जाएगा।
इसका जवाब यह दिया गया कि हुआ बेकुल खल्किन अलीम, वो अपनी तमाम मखलूकात का बेहतरीन जानने वाला और पहचानने वाला है और सबके आजा और अज्जा को, आजा और अज्जा यानी हिस्से जिस्म के, इनको अलग अलग भी कर सकता है, उसके लिए किसी काम में कोई जहमत नहीं है। तीसरा शुबहा और आखिरी, मिट्टी में और जिंदगी में एक तरह का तजाद है, यानी तजाद का मतलब टकराव, जिंदगी और मिट्टी। वह मिट्टी को कैसे जिंदगी देंगे आप? तो मिट्टी और जिंदगी अलग है, मिट्टी अलग है, दोनों बिल्कुल एक अपोजिट है एक दूसरे के। और मुतजाद, मुतजाद से किस तरह पैदा होगा? जो दोनों टकराने वाली चीजें हैं, तो ये दोनों टकरा के कैसे पैदा होंगी? ये इसका जवाब ये है कि हमने सब्ज दरख्त से आग को पैदा किया। सूरह वाकिया में है कि हमने हरे दरख्त से आग को पैदा किया। जंगल में आग कैसे लगती है? कोई लगाने जाता है? पर जंगल में कोई जा नहीं सकता, इतना खतरा, इतना डर, इतना खौफ, इतने पेड़, इतनी झाड़, इतने सब कुछ है, फिर वहां कैसे लगती है? ये दरख्त आपस में एक दूसरे से टकराते हैं, उससे चिंगारी निकलती है, उस चिंगारी से आग। तो ये कैसे निकलती है ये चिंगारी? तो जो वही अल्लाह कह रहा है कि अगर अल्लाह हरे दरख्त से आग को पैदा कर सकता है, तो वो क्या तुम्हारे दोबारा इस मिट्टी में हो जाने के बाद इसको तुमको जिंदा नहीं कर सकता है? उसका जवाब यह है कि हमने सब्ज दरख्त से आग को पैदा कर दिया, जबकि सब्जी और आग दोनों में टकराव है। तो जो ये काम अंजाम दे सकता है, वो मुर्दा जमीन से सब्जा उगा सकता है, वो हयात बादल मौत का भी काम अंजाम दे सकता है। आखिरी आयतें दो, तो क्या जिसने जमीन और आसमान को पैदा किया वो इस बात पर कादिर नहीं है कि इनका मिस्ल दोबारा पैदा कर दे? यकीनन है, और बेहतरीन पैदा करने वाला और जानने वाला। उसका अम्र सिर्फ यह है कि अगर किसी शय के बारे में यह कहने का इरादा कर ले कि हो जा, तो वो क्या होती है? हो जाती है। वो कहता है कि नहीं कहता है? हाँ, कहता नहीं है। सिर्फ जैसे हम लोग नियत करते हैं कि भाई नमाज पढ़ता हूं, नमाज पढ़ता हूं, नमाज हो गई, बस उसने इरादा किया कि आसमान बन जा, बन गया। उसने इरादा किया कि ये चीज इधर से उधर हो जाए, वो हो गई। बस पाक व बेनियाज है वो खुदा जिसके हाथों में हर शय का इख्तदार है, और तुम सब उसी की बारगाह में पलटा कर लाए ले जाए जाओगे। यहां तक ये सूरह यासीन अल्हम्दुलिल्लाह तमाम हुआ, और इसके बाद इंशाअल्लाह आने वाले दर्स में सूरह साफात की तिलावत होगी। मोहम्मद व आले मोहम्मद सलावात। أعوذ بالله من الشيطان اللين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره। इरशाद परवरदिगार है कि जो जर्रा बराबर नेकी करेगा उसे भी पाएगा, और जो ज़र्रा बराबर बुराई करेगा उसे भी पाएगा। दूसरी आयतों में परवरदिगार ने कहा कि चाहे मर्द हो या औरत हो, बहरहाल सबकी नेकी अल्लाह की बारगाह में कबूल है। ऐसा नहीं है कि मर्द करेगा तो मिलेगी, औरत करेगा तो नहीं मिलेगी। दो चीज़ें जहन में गर्दिश कर रही थीं कि बयान करूं, क्योंकि ये अय्याम भी सरकारे वफा की वालदा से जनाब उम्मुल बनीन से मंसूब था। उनकी वफात की तारीख गुजरी कि दो चार जुमले उस पर बयान कर दिया जाए। और एक चीज़ थी कि इंसान फालतू में लोगों से बुग्ज़ व हसद करता है, इसके फ़ायदे नुकसान क्या है? इंशाल्लाह इसे अगले संडे में कोशिश की जाएगी, नहीं तो इसके बाद में, क्योंकि शहज़ादी की भी विलादत आएगी। तो आज कुछ बातें शहज़ादी उम्मुल बनीन के सिलसिले में। आप देखें, अल्लाह किसी का भी इंतखाब करता है तो तकवे और आमाल की बुनियाद पे करता है।
कोई शरफ देता है, कोई मकाम देता है, जो इलाही मनसब हैं, जो औलिया इलाही हैं, चाहे इमाम हैं, चाहे रसूल हैं, चाहे नबी हैं, इनको जो भी मकाम मिला है इनकी कुर्बानियों का नतीजा है, इनके तकवे का नतीजा है, इनकी इबादत और रियाजत का नतीजा है। हम आप तो सब अल्लाह के रहम व करम पे पल रहे हैं, अमल चाहे जितना कर लें, लेकिन अहले बैत की बग़ैर शफात के मैदान महशर की मुश्किलात को हल नहीं कर पाएंगे। अमल मुआविन बनेगा, मददगार बनेगा मंजिलों को तय कराने में, लेकिन इनकी शफात की ज़रूरत ज़रूर पड़ेगी। आप देखें, इब्तिदा से जिस दिन से कायनात के मुश्किल कुशा ने रिश्ता भेजा, अगद हुआ, घर पे आई, शहजादी के बच्चे घर के अंदर मौजूद थे, दहलीज का बोसा लिया और फिर एक ही तलाश कि शहजादियां कहाँ हैं। ये कितनी साल की रही होंगी, 7-8 साल? मैंने तहकीक तो नहीं की कि कितने बरस की थी जब उम्मुल बनीन आई हैं। आप 9-10 साल के रहे होंगे, ये 6-7 साल की रही होंगी। लेकिन घर में आने के बाद पहली जस्तुजू ये कि शहजादी के बच्चे कहाँ हैं। उनको हमें एतमाद और यकीन पैदा कराना है कि नहीं, मैं तुम्हारी माँ बन के नहीं, खादमा बन के आई। और उसी दिन नहीं, देखिए कभी कभी इंसान जज्बात में कुछ कह जाता है लेकिन अमली सूरत में पूरा नहीं उतर पाता है। लेकिन शहजादी ने जो कहा वो पूरी जिंदगी किया। ये इनके कौल और फेल में इतना ज्यादा अमल था, इसी वजह से यहां से जो शजर निकला उसे वफा कहने लगे, कायनात वफा के नाम से याद करने लगी। सब कुछ कुर्बानी दी है, औलाद की भी कुर्बानी दी है, माल की भी कुर्बानी दी है, जिहाद बिन नफ्स की भी कुर्बानी दी है। आप बताएं, रसूल की अजवाज को उम्महातुल मोमिनीन कह के कुरान ने, सारे मिल्लत मुस्लिमा की मां हैं, तो अब कोई अक तो कर नहीं सकता, पैगाम तो भेज नहीं सकता। लेकिन अली की शहादत के बाद जो अजवाज अली बची हुई थी उनके लिए तो ये कोई हुक्म नहीं था। लेकिन उसके बाद भी जब एक जौजा के पास किसी का पैगाम आया तो उन्होंने सरकार वफा की मां से बात की, जनाब उम्मुल बनीन से। उन्होंने एक ही जुमला कहा कि अब अली के बाद किसी की जौजियत में जाने की, तो यानी सारी कुर्बानियां दी हैं, कोई ऐसी कुर्बानी नहीं बची है जो इन्होंने ना दी हो। अब आप सोचें, आप किसी इंसान के साथ मुस्तकिल एहसान कर रहे हो और खुदा न खास्ता आपको किसी चीज की जरूरत पड़ जाए, उस दिन आप मुतालबा करिए और वो आपको खाली मशवरे दे, ऐसे कर लीजिए ऐसे कर, वो सारे असबाब उसके पास मौजूद है, कर सकता है। तो वो दुनिया का ताजिर तो हो सकता है, अल्लाह और अहले बैत का मानने वाला नहीं हो सकता। इसलिए कि ताजिर काम है, जब तक फायदा दिखता रहे तब तक संबंध रखो, उसके बाद जहां खसारे का, कौन तुम कौन हम। लेकिन यहां पे आप देखें और आगे बढ़े, इसीलिए परवरदिगारे आलम ने इन लोगों को साहिबे शरफ बनाया, साहिबे कमाल बनाया। अब लोगों को बड़ा ताज्जुब होता है कि इनकी वजह से दुआएं क्यों कबूल होती हैं, इनकी वजह से ऐसा क्यों होता है, इनकी वजह से ऐसा क्यों होता है। अरे जिसने अपना जान माल औलाद सब कुछ कुर्बान कर दिया, किसकी राह में? अल्लाह की राह में। तो वो अल्लाह जो आदिले मुतलक है उसे कुछ तो अता करना चाहिए। ये भी याद रखें, कभी कभी कहता हूं कि जिन मासूमीन की विलादत और शहादत करीब हो, सब मासूम बराबर, कबीर होना सगीर होना सिवा, सब बराबर हैं। लेकिन अगर आप किसी मुश्किलात में हैं, किसी हाजत की जरूरत है, तो जिनकी भी विलादत या शहादत करीब है उनसे तवस्सुल करें, उनके कुछ आमाल तराश करें, कौन सी चीज उन्हें पसंद थी करें। अगर कोई एक हमें खाली चाय भी पिला देता है तो धीरे धीरे उसकी जगह हमारे दिल के अंदर बन जाती है, हम अहले बैत के लिए क्या कर रहे हैं। तो कम अज कम कभी फुर्सत मिल जाए 2 रकात नमाज हदिया पढ़ लें, कोई दुआ उनकी नियत से पढ़ लें,
कोई ज्यारत पढ़ ले। अब आप देखें हमदान का एक मुख्तसर सा वाकया है। एक औरत थी, साहिबे शौहर थी, अब्द हो चुका था लेकिन आगोश खाली थी, साहिबे औलाद नहीं थी। अब सोचे जिस औरत की शादी हो जाए तो फिर क्या होता है, वो औरत एक साल दो साल उसके बाद हर अजीज अकारी घर वाले बस अल्लाह दे दे, एक औलाद से नवाज दे, एक बच्चे से नवाज दे, यही तमन्ना होती, लेकिन उसकी औलाद नहीं थी। एक आई आने के बाद कहा क्यों नहीं तू जनाब उम्मुल बनीन की नजर कर लेते कि अगर अल्लाह तुझे साहिब औलाद करेगा तो अपने बेटे का नाम अबल फजल रखेगी। बहरहाल जिसे जिस चीज की जरूरत होती है, हम बीमार हैं तो डॉक्टर के पास जाते हैं, हमें किसी चीज की जरूरत है तो जहां मिलती है वहां जाते हैं। उसने नजर मान ली, नजर मानी तो जिसने इतनी कुर्बानियां इस्लाम के सिलसिले में दी है उसके तवस्सुल से अल्लाह को देना ही है, इन्हें तो दुनिया चाहिए ही नहीं। अगर इनके वसीले से भी मांगता है तो परवरदिगार को देना पड़ता है। साहिबे औलाद हो गई, 13-14 साल गुजर गए, बच्चा बढ़ता रहा, नौजवानी की मंजिलें, बहुत शदीद बीमार हुआ, यहां तक के एडमिट किया, दिखाया, सब कुछ किया। एक दिन कब्ल डॉक्टरों ने कहा कि अब ये कुछ घंटे बाकी रहेगा फिरने। अब देखिए चूंकि हमारे यहां हिंदुस्तान में असल रोजे नहीं है, चाहे सरकारी सईदुश्शोहदा का चाहे आठवें इमाम का, जहां असल रोजे हैं वहां हमारे जैसे इमाम बाड़े नहीं बनते हैं, जैसे अपने यहां बनते हैं, मिंबर भी बनता है, ज्यारत की जगह भी बनती है, सब कुछ बनता है, लेकिन वहां भी एक हाल बनता है मजलिस मातम के लिए, शादी ब्याह के लिए, किसी चीज के लिए। तो वहां एक गाजी के नाम का मौजूद था, ये वहां गई और जाने के बाद जनाबे उम्मुल बनीन से कहने लगी कि ये औलाद आप ही ने अता की है, आप ही से मैंने लिया था, और अब डॉक्टर कह रहे नहीं बचेगा, लेकिन मैं जिंदगी भी इसकी आप ही से लूंगी। अभी ये फरियाद हो रही थी, दुआ हो रही थी, मुनाजात हो रही थी, एक औरत भागी हुई आई। आने के बाद उसने कहा तेरे बच्चे को शिफा मिल गई, तुझे क्या पता, मैं तो हॉस्पिटल में छोड़ के आई, वो तो एडमिट है, डॉक्टर ऐसा कह रहे हैं वैसा कह रहे हैं। कहा नहीं, लेकिन उन्हें शिफा मिल गई। कहा लेकिन तुझे कैसे मालूम, मैं तो इतने फासले से अभी मैं वहां से आ रही हूं। कहा मैं लेटी हुई थी ख्वाब में, मैंने क्या देखा, सरकारे वफा की मां उम्मुल बनीन आगे आगे हैं, कुछ मस्तूरात उनके पीछे हैं। उसमें से किसी ने कहा आप कहां जा रही हैं, तो उन्होंने तेरे बच्चे का नाम लेके कहा कि उसे शिफा देने के लिए जा रही। तो सोचे जिसने अल्लाह की राह में इतनी कुर्बानी दी है तो क्या अल्लाह की अदालत का तकाजा यही है कि उसके नाम पे कोई मांगता रहे न मिले। ये हमारी कोताही है, खुदगर्जी है कि हम हर वक्त मासूमीन से मांगते तो रहते हैं लेकिन देने के लिए कुछ हमारे पास नहीं, जबकि दे सकते हैं। क्या एक तस्बीह नहीं सलवात की पढ़ के जिस दिन विलादत हो शहादत है हदिया कर सकते हैं, उन मासूमीन की ज्यारत नहीं पढ़ सकते हैं, उन मासूमीन के लिए नमाज हदिया नहीं पढ़ सकते हैं, कर सकते हैं। आखिरी बात शहजादी के सिलसिले में और बहुत से वाकयात हैं, लेकिन यहीं पे बात को रोक के एक चीज, कभी कभी ऐसा होता है कि हम मुश्किलात में घिरते हैं, रास्ते को तलाश करते हैं, हमें रास्ता नजर आता है, उस रास्ते पे हम चलते हैं, लेकिन चलने के बाद ऐसा होता है कि मुश्किल और बढ़ जाती है। रास्ता तो दिखा, लगता है काम हो गया, सब कुछ हो गया, फाइनल है, लेकिन आखिरी आखिरी मोमेंट पे ऐसा होता है कि जैसे लगता है कि लुकमा मुंह में आके निकल गया, कामयाबी नहीं मिल पाती। रास्ता नजर आता है, हम सही करते हैं, कोशिश करते हैं, सब कुछ करते हैं, लेकिन हमें नहीं मिल पाता है। इसमें दो चीजें हैं, अगर दो चीजों से हम मुतमस्सिक हो जाएं तो हमारी जो मुश्किलात हैं ये कम हो जाएंगी। जो रास्ता दिख रहा है आखिर मंजिल पे जाके हम रुक जाते हैं, उसमें सबसे पहले सूरह मुजादिला, इसकी रोज तिलावत करते रहें। और शहजादी फातिमा जहरा सलामुल्लाह अलैहा की जात से तवस्सुल करना है, कैसे,
या जहरा 135 मरतबा, बहुत आसान है। 135 मरतबा अगर हम उस नियत से करते हैं जिस काम में कोई न कोई रुकावट बनती है, तो अगर इस दो चीज के हम मुस्तकिल अमल करने रखते हैं तो इंशाल्लाह हमारी कामों के अंदर जो रुकावट पैदा होती है वो इंशाल्लाह दूर हो जाएगी। इसी तरीके से जनाब उम्मुल बनीन से भी दो तीन चीजें मंसूब हैं, वो इंशाल्लाह किसी टाइम आपकी खिदमत में अर्ज किया जाएगा। दुआ करते हैं परवरदिगार हम सबको अहले बैत की सीरत पे चलने की तौफीक इनायत फरमा, मज़ारात मुकद्दसा की हिफाजत फरमा, उलमा इल्लाम के सायों को हमारे सरों पे बाकी फरमा, हम सबको हर साल हज व ज़ियारत की सआदत नसीब फरमा, हमारी इस इबादत को बारगाह खालिक के कायनात में शरफ़ कबूलियत इनायत फरमा, इमाम ज़माना के ज़ुहूर में ताजील फरमा, हम सबको उनके ऐवानों सार जी। आगा 5 मिनट दर्स देर शुरू हुआ था, ज़्यादा 5 मिनट हम इधर है आपके पास जी। हाँ, जिक्र में कोई हर्ज नहीं है, खुद जो आमाल हैं मसलन रुकू में जाना, सर उठाना, सजदे में जाना, वो पहले नहीं होना चाहिए। लेकिन मसलन रुकू में जाने के बाद अब मौलाना एक मरतबा कह रहे हैं सुबहाना रब्बी अल अज़ीम व बिहम्दे, इतनी देर में आपने 3 मरतबा कह दिया सुबहाना रब्बी अल अज़ीम व बिहम्दे, सुबहाना रब या सुबहानअल्लाह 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 सुबहाना रब्बी अल अज़ीम व बिहम्दे, अगरचे आगे पीछे हो कोई हर्ज नहीं है। इसी तरीके से सजदे में मौलाना ने 1 मरतबा कहा, आप 3 मरतबा कह सकते हैं, कोई हर्ज नहीं है। तो उसमें जिक्र में आगे पीछे होने में कोई हर्ज नहीं। क़ुनूत है, मौलाना कोई क़ुनूत पढ़ रहे हैं, आप कोई दूसरा क़ुनूत पढ़ रहे हैं, कोई हर्ज नहीं है, उसमें कोई हर्ज नहीं है। तशहुद है, उसमें जिक्र हो सकता है कि आगे पीछे कुछ हो जाए उसमें, लेकिन खड़े नहीं होंगे पहले। अगर आपका जिक्र तशहुद जैसे है, तशहुद अगर आप पढ़ भी चुके मौलाना से पहले, आपका जिक्र तशहुद ख़त्म हो गया, तब भी आप मौलाना से पहले खड़े नहीं होंगे। खड़े उसी वक्त होंगे जब मौलाना खड़े हो जाए, रुकू में उस वक्त जाएंगे जब इमाम चला जाए, सजदे में उस वक्त जाएंगे जब इमाम सजदे में चला जाए। तो जिक्र में कोई हर्ज नहीं है। हाँ, बाकी आमाल में यानी खुद जो इंसान अंजाम देता है उसमें नहीं होना चाहिए। इसमें भी इतनी आवाज ना हो कोई दूसरा आपकी आवाज को सुने जी। रसूलुल्लाह के, हाँ तो जनाब मारिया किप्तिया के बतन से वो बैठे हुए थे, और एक और कोई दूसरा नाम है जो उनसे हुए थे, दो अजवाज हैं मारिया किप्तिया कनीज थी, उनसे जनाब इब्राहिम और दूसरे बेटे हुए थे, और बाकी एक दूसरी जौजा थी उनसे हुए थे। मैयत को हम कब्र में लेटा दे लेटा दिया बल्कि पढ़ दे गंदा हिला दे तो अगर सुनता नहीं तो कैसे कहते हैं कि सुन और समझ। हाँ तो वही तो कह रहे हैं, वो मैयत आप की नज़र में है लेकिन हकीकत में मैयत नहीं है। जब कोई मैयत हो जाती है तो क्या कहते हैं, मर गया या इंतकाल कर गया। इंतकाल किसको कहते हैं, शिफ्ट हो जाने को, तो यहाँ से वहाँ चला गया, वो वहाँ भी वही कर रहा सुन रहा है कि जो यहाँ सुन रहा था, बिल्कुल सुनता है, गाएं अरबी में सुन रहा है और आगे बढ़ गया और क्या जी। देखिए इसमें अलग अलग जगह के ऊपर या एक जगह के ऊपर कोई मसला नहीं है, बस ये ज़रूर है एक मसला मैंने देखा था और उसे बयान कर दूं। मसलन एक साहब ने एक जगह मुय्यन कर ली कि हम यहीं नमाज़ पढ़ेंगे, और अब अगर ज़रा भी उनको इधर से उधर होना हुआ तो वो अपनी तौहीन महसूस कर रहे हैं कि नहीं अगर इस मसल्ले से उस मसल्ले पर चले गए तो फिर हमारी तौहीन है, ये गलत है। मस्जिद के जितने भी मसल्ले हैं सब बराबर हैं, आप चाहे इस पे नमाज़ पढ़िए या उस पे नमाज़ पढ़िए। हाँ, आगे की जो सफ है इसका सवाब ज़्यादा है, इस आगे की सफ में जो दाहिनी तरफ वाले हैं इनका सवाब ज़्यादा है।
पाए सवाब वालों से, उसके बाद फिर दूसरी सफ है, फिर तीसरी, फिर यहाँ तक के आखिर के लोग हैं। तो जी सबका सवाब सरखा है, सबका जो है एक जैसा है। और जितनी जल्दी, अब इतनी भी जल्दी ना करें कि अभी तकबीर खत्म नहीं हुई मौलाना की और अल्लाह अकबर कह दिया। बहुत से लोग तो इतनी जल्दी करते हैं कि अभी मौलाना की तकबीर खत्म नहीं हुई, अल्लाह अकबर पूरा नहीं हुआ, वो अल्लाह अकबर। अरे रुक जाओ पहले, पूरा हो, इतनी जल्दी ना करो। जल्दी का मतलब इतनी जल्दी नहीं है, पहले मौलाना कह ले तकबीर अल्लाहु अकबर, अब उसके बाद जो भी मामूमीन है, जितनी जल्दी आप जमात में जुड़ेंगे उतनी जल्दी आपका सवाब शुरू हो जाएगा। और इसमें अब ये जो नहीं, इनका जो जवाब है वो मैं दे दूं चचा का, तो इसमें जो जगह के मुतालिक सवाल है ये अलग चीज है कि आप इस नियत से कि कयामत के दिन जगह गवाही देगी, तो इस लिहाज से आपने मुस्तहबी नमाज मसलन दो रकत यहाँ पढ़ ली, दो रकत वहाँ पढ़ ली, या आज यहाँ पढ़ी तो कल वहाँ पढ़ ली, उसमें कोई हर्ज नहीं है। या मसलन आप कहीं के ऊपर किसी दूसरे शहर में गए, आपने कहा ये भी गवाही दे कि हमने अल्लाह का सजदा किया है, चलो दो रकत नमाज यहाँ भी पढ़ लेते हैं, तो इस तरीके से कोई हर्ज नहीं है। वरना कोई एक जगह पर बैठना या दूसरी जगह के ऊपर या एक ही जगह पर बैठ के नमाज, हम आते हैं एक जगह खाली मिलती है वहीं बैठ जाते हैं, कोई हर्ज नहीं है, उसमें कोई हर्ज नहीं। मैंने बताया ना उसमें सवाब, सवाब जो है सबसे ज्यादा सवाब जामा मस्जिद में है, और भावनगर में शियों में मस्जिद और जामा मस्जिद एक ही है, लिहाजा सारा सवाब यही है, बाकी और पूरे शहर में कहीं नहीं है। बाकी जितने हैं सब बैतुस्सलात हैं, वो सब हाल हैं, वहां आपको अगर जमात हो रही तो जमात का सवाब तो मिलेगा, हाल का सवाब आपको नहीं मिलेगा। अब उस जगह पे जाते हैं तो आपने कहा चलो भाई दो रकत नमाज इस नियत से, जो मैंने बताया, जो आपने कहा कि चलो इस नियत से पढ़ लेते हैं कि ये जगह भी गवाही देगी हमारी कि हाँ यहाँ भी सजदा किया, शिशु विहार में भी हमने सजदा किया है, इस नियत से आपने वहां सजदा कर लिया, कोई हर्ज नहीं। वरना जो हमारे यहाँ तौज़ीहुल मसाइल में या हदीसों में जो सवाब लिखा हुआ है, वो सबसे ज्यादा सवाब शहर की जामा मस्जिद, उसके बाद फिर बाजार की मस्जिद, फिर महल्ले की मस्जिद, ये तीन अलग अलग कैटेगरी है मस्जिदों की। फिर उसके ऊपर जामा मस्जिद के ऊपर मस्जिद कूफा है, मस्जिद कूफा से ऊपर मस्जिद नबवी है, मस्जिद नबवी से ऊपर मस्जिद हराम है। ये है कैटेगरी मस्जिदों की, सबसे ज्यादा सवाब खाने खुदा में यानी हरम में मक्के में, उसके बाद मदीने में, उसके बाद कूफे में, कूफे के बाद शहर की जामा मस्जिद, शहर की जामा मस्जिद के बाद फिर बाजार की मस्जिद, बाजार की मस्जिद के बाद महल्ले की मस्जिद। जी ये है। अब पहले अल्लाह अकबर बोले, इसके पहले कोई बोले अगर इसने आमदन जानबूझ के कहा नमाज बातिल है उसकी से। जी चलिए नमाज, बहरहाल वक्त पूरा हो गया है और यहीं के ऊपर अपने हम बयान को तमाम करते हैं, और महबूब भाई यहाँ के ऊपर नाम पेश कर रहे हैं इनके इस साले सवाब के लिए, आप हज़रात फातिहा की तिलावत फरमा दीजिए।